हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूँ आप सब मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मैं जो है आज वात के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, वात के बढ़ने से दोस्तों बहुत नुकसानी है। दोस्तों, हमारे शरीर में वात के बढ़ने से बहुत नुकसानी है। उससे दोस्तों क्या होता है, किसी को नींद नहीं आता, रात भर नींद नहीं आता। वात के है ना, किसी का अगर वात बढ़ गया है तो नींद नहीं आएगा। खर्राटा लेता है बहुत लोग, बहुत नाक जो है बजता है। किसी को बहुत ज्यादा स्वप्न आता है, स्वप्न। वात के बढ़ने से बहुत परेशानी दोस्तों। इसको लेवल में रखने के लिए क्या करें दोस्तों, खाना खाने के 40 मिनट पहले, खाना खाने के 40 मिनट पहले पानी पिए, घूट घूट कर पीने दोस्तों। पानी को जो है सिप सिप करके पिए, मुंह में घुमा घुमा के पिए दोस्तों, 40 मिनट पहले खाना खाने के। अब खाना खाने के 1 घंटा 1.5 घंटा बाद पानी पिए दोस्तों। 1.5 घंटा बाद पानी पिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। वो भी सिप सिप करके गुनगुना पानी पिए दोस्तों। इसके साथ में क्या करें आप, हर्रा बहरा आंवला तीनों का जो है चूर्ण ले ले दोस्तों। सुबह शाम 1-1 चम्मच गुनगुना पानी के साथ। इसको कैसे बनाना है, खुद बनाए दोस्तों। त्रिफला चूर्ण जो है खुद बनाए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। हरड़ छिलका 100 ग्राम, बहड़ा का लेना है 200 ग्राम, आंवला चूर्ण जो है दोस्तों 300 ग्राम। उसको बारीक चूर्ण करके 1-1 चम्मच सुबह शाम लेना है दोस्तों। आपका जो है वात कफ पित्त जो है पूरा लेवल में आ जाएगा दोस्तों। वैसे मैं वात के बारे में ही, वात के जो बढ़ने के नुकसानी के बारे में बता रहा हूँ अभी, लेकिन ये तीनों को लेवल में रख देगा दोस्तों। ये चूर्ण जो है उपयोग करने लगोगे तो सारा सिस्टम ठीक कर देगा। 80 बीमारी को भी ठीक कर देता है दोस्तों। पेट जो है साफ होता ही है, लेकिन हमारे बीमारी जो है कहाँ से होता है, हमारे पेट से ही होता है। हमारे है ना, जितना भी बीमारी है हमारे पेट से ही होता है। हमारे पेट को हम लोग साफ नहीं कर पाते दोस्तों। सबसे अच्छा रहे हम अपना पेट को साफ करें। उसके लिए दोस्तों ये सब उपयोग करें, बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा। हफ्ता दिन के अंदर दोस्तों खर्राटा और जो प्रॉब्लम जो है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आजमा कर देखना दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।